वेलकम टू टी हाउ टू केयर चैनल में। आज हम आपको बताने वाले हैं अदरक और शहद के गुणों के बारे में। और मैंने ये अदरक का ये टुकड़ा लिया है और इसको मैंने छील लिया है, इसको साफ़ कर लिया है। अब हम इसको कद्दूकस से क्रश कर लेंगे। आप चाहें तो इमाम दस्ते में भी इसको जो है इसका पेस्ट क्योंकि बनाना है तो आप इमाम दस्ते में या आपके पास अगर पेस्ट हो मतलब ताज़ा पेस्ट अदरक का, ये पैकेट वाले ये पाउच वाले जो अदरक के पेस्ट बने हुए आते हैं जिंजर के, तो उसको मत लीजिएगा, ये नेचुरल अदरक लीजिएगा। ये इसका हमें जूस चाहिए, इसका हमें क्या क्या फ़ायदे पहुंचाता है। तो जैसे सबसे पहले हम आपको बता दें कि ये हमारी बॉडी की प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, शरीर में ब्लड को जमने नहीं देता है, सिर दर्द को कम करने का भी काम करता है, जो हमारे हार्ट की जितनी भी प्रॉब्लम्स होती हैं उनको भी कवर अप करता है, आपके पाचन क्रिया को भी हमारी ठीक करता है, हमारे पेट की प्रॉब्लम्स को दूर करता है, कैंसर जैसी बीमारी जो होती है उससे भी काफ़ी हद तक हमको ये बचाने में काम करता है। हम उल्टी और मतली ऐसी जो आने लगती हैं खट्टी डकारें, उसमें भी ये रोकने में, उल्टियों को रोकने में भी काम करता है, और सांस जैसी बीमारियों में भी ये बहुत ज़्यादा लाभदायक है। फिर उसमें हम ओरिजिनल शहद हनी होना चाहिए तो ज़्यादा अच्छा है। ये अदरक के हिसाब से ये आपको हनी लेना है। मेरा ये 2 चम्मच के हिसाब से ये शहद अदरक है तो 2 ही चम्मच हम शहद ले लेंगे। देखिए अब हमारा पेस्ट बनकर तैयार है। और इसको अगर हमें खांसी आ रही है तो इसको 1 चम्मच इसका हमें रात में सोते वक्त, क्योंकि सोते वक्त जब हम लोग लेटते चलते हैं तो फिर उस वक्त उसके बाद में ना पानी पीते हैं ना कुछ खाते हैं, तो ये ज़्यादा फ़ायदा उसका ज़्यादा। इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीऑक्सीडेंट जैसे गुण होते हैं जो हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुँचाते हैं। ये हमारे पेट की पाचन शक्ति को, पाचन क्रिया को तो बढ़ाता ही है, और साथ में हमारे जो लेडीज़ होते हैं और उनके पीरियड्स के टाइम पर जो प्रॉब्लम क्रिएट होने लगती है उसमें भी ये पेस्ट बहुत फ़ायदा करता है। जब भी आपको इस तरह से कुछ प्रॉब्लम या पेन ऐसा महसूस हो तब आप इसका पेस्ट बनाकर ले सकते हैं। ये आपको उसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा आराम पहुँचाएगा आपको। तो चलिए, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, और मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, नए टिप्स के साथ। गुड बाय।